मैं बलराम भैया जी खेती में आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है। आप देख रहे हैं ये ऊपर से मचान विधि हो रहा है खेती, और ऊपर भी आपका रस्सी लग रहा है। देखिए स्टेप बाय स्टेप आपका रस्सी लग रहा है और नीचे बांस की गड़ाई स्टार्ट है। आप देख रहे हैं बच्चे लोग हैं और ये भी थोड़ा सपोर्ट कर रहे हैं। ये सब भी नीचे मिट्टी डाल के इसको ठूस के एकदम मजबूत कर रहा है। अब बाकी ये देख रहे हैं ऊपर भी रस्सी लग रहा है और भैया जी हैं ये ऐसे ही खुदाई करके इस बांस लगा रहे हैं। कितने फुट पे बांस लग रहा है? 9 फुट पे बांस से लगाया जा रहा है। आप देख रहे हैं इधर पूरा लग गया है, बाकी ये सब खाली है, इसमें भी आपका बांस लग रहा है। देखिए आधा दूर इधर भी लग गया है। तो आप देखिए ऐसे खेती करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए।